टेलरिंग ट्यूटोरियल इन हिंदी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि टेलरिंग से जुड़ी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। आज के वीडियो में हम ये नेट वाले ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग देखेंगे। ये पैडेड ब्लाउज़ है और इसमें पीछे से ओपन जैसा ही नेक है और आगे आप देख रहे हैं कि नेट की ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन है और स्लीवलेस है और साइड में जिप है। तो आइए देखते हैं इसका कटिंग और स्टिचिंग कैसे करते हैं। तो ये ब्लाउज़ का मेज़रमेंट है और इसी मेज़रमेंट से आज हम इसको कटिंग करेंगे। तो मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें पहले से ही मार्किंग करके रखे हैं। ये एक स्ट्रेट लाइन ले ली है, यहाँ से कपड़ा कम ज़्यादा है तो इसके लिए, और फिर 12.5 की लेंथ है इसकी, तो 1 इंच ज़्यादा करके 13.5 पे यहाँ पे एक ऊपर मार्किंग कर लिया है। और ये 5 इंच नीचे हमको आर्महोल कटिंग करना है। वो अभी 5 इंच लिया है, 5 इंच, फिर हमको ज़रूरत पड़ेगी वैसे ऊपर नीचे हम इसको कर लेंगे। इसकी चेस्ट 29.5 है, तो इसमें हमने 2.5 इंच ही लूजिंग रखा है, 3 इंच नहीं रखा है क्योंकि थोड़ा थोड़ा गला नीचे आएगा इसके लिए। तो इसको हमने 32 आएगा, तो 32 का फोर्थ पार्ट होगा 8 इंच, तो 8 इंच पे हमने मार्किंग कर लिया है। और इसकी वेस्ट है 24.5, तो उसमें 3 इंच मिला के हमने 9 इंच और थोड़ा सा ज़्यादा रखा हुआ है वेस्ट के पार्ट पे। और यहाँ पे हमने ये 1.5 इंच यहाँ पे मार्जिन के लिए कपड़ा छोड़ा है। अब इसका शोल्डर है 13 इंच का, तो इसमें थोड़ा सा हम गला नीचा उतारने वाले हैं, तो 13 में से 1 इंच माइनस कर देंगे तो ये 12 हो जाएगा, और 12 का हाफ करेंगे 6 इंच पे हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे शोल्डर का। और इसका नेक ब्रॉड भी आएगा 6 इंच ही हम रखेंगे, तो यहाँ पे 3 पे मार्क कर लेंगे। तो यहाँ से अब हमें इसको स्लीवलेस करना है, तो थोड़ा सा ये यहाँ से क्रॉस कटिंग करते हैं हम सब में, तो इसमें क्रॉस थोड़ा सा कम आएगा। और यहाँ से हाफ इंच का क्रॉस हम देते हैं शोल्डर में, अगर गला बंद है तो यहाँ से पहले राउंड मार्क करके देख लेना है कि इसका आर्महोल 13 इंच का है और यहाँ पे 13 इंच यहाँ पे आ रहा है, 13 इंच का हाफ 6.5 6.5, तो यहाँ 6.5 पे मार्किंग यहाँ पे आ रहा है। तो ये हमारा आर्महोल का ये ऊपर 5 इंच 5 इंच पे लिया था वो नहीं, और ये नीचे का हो जाएगा। देखिए ये 6.5, ये एग्जैक्ट मेजरमेंट आ गया। और यहाँ पे हमको 2.5 इंच 2.5 राउंड नीचे लेना है, आगे और पीछे दोनों साइड्स, तो यहाँ इतना मार्किंग कर लेंगे। और इसको अब हमें ये मार्किंग पे कटिंग कर लेना है ब्लाउज को। और यहाँ पर भी मार्क कर लेना है। अब इसके ऊपर से हमें आगे का पार्ट भी कटिंग कर लेना है। अब ये ब्लाउज में सिर्फ सिंगल टक्स ही आएगा, तो यहाँ पर हमने ये फोल्ड किया हुआ ही है क्योंकि साइड में जिप आएगी, तो यहाँ से बराबर ही रखना है और नीचे से भी हमें इसके बराबर रख के कटिंग कर देना है। और टक्स के लिए थोड़ा सा यहाँ से हाफ इंच जितना बड़ा रखेंगे, बाकी सब ये पीछे के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ही कटिंग करना है। देखिए तो ये कटिंग हो जाने के बाद ये पीछे के पार्ट में अब हमें टक्स नहीं लेने हैं क्योंकि ये पीछे बहुत बड़ा राउंड आने वाला है। तो पीछे हम ये जो टक्स के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हैं वो यहाँ से 1.25 इंच जितना कटिंग कर देना है। देखिए ये 1.25 इंच का टक्स का एक्स्ट्रा होता है इसमें कपड़ा, तो ये पीछे से 1.25 इंच यहाँ से ऐसा क्रॉस कटिंग कर देना है। और आगे के पार्ट में सिंगल टक्स आने वाले हैं, तो सिंगल टक्स का हमें वेस्ट के हिसाब से देखना है। 24.5 की है तो 24 लेके चलते हैं अभी हम वेस्ट।
तो 24 का 8वां पार्ट कर देना है हमें, और 24 का 8वां पार्ट होता है 3 इंच। तो अब यहाँ हम 3 से 3.25 के आसपास मार्क कर लेते हैं, बाद में ज़रूरत पड़ेगी तो हम कम ज़्यादा कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मार्क आएगा, और फिर यहाँ जितना हमने 2 इंच जितना मार्जिन का छोड़ा हुआ है सिलाई के लिए एक्स्ट्रा, जो मार्जिन की स्टिचिंग जाएगी वहां तक बराबर रख देना है, और यहाँ पे टक्स के मार्क कर लेने हैं। आप चाहें तो 3.25 से थोड़ा सा टक्स छोटा आ रहा है तो ये यहाँ पे भी मार्क कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा टक्स बड़ा, सिंगल टक्स ही है तो थोड़ा सा बड़ा आना चाहिए। और इसका टक्स पॉइंट हमें वैसे तो 9 इंच ही है, लेकिन इसमें पैड डालने हैं तो यहाँ पे 9.25 तक रखेंगे तो चलेगा। जो आगे पैड कैसे डालते हैं उसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ये सेंटर का जो मार्किंग किया हुआ है 4.25 पे, तो यहाँ पर भी 4.25 पे मार्क कर देना है। तो ये टक्स का मार्किंग हो गया है, और दोनों साइड इसको कर लेना है। फिर अब देखिए, हम अगर स्लीवलेस नहीं होता है ब्लाउज तो यहाँ आगे के पार्ट में फ्रंट का मेजरमेंट करके, इसका फ्रंट 10 इंच ही है तो 5 इंच करके यहाँ से ऐसे इतना अंदर कटिंग कर देते हैं। लेकिन ये स्लीवलेस है ब्लाउज तो इसमें कुछ कटिंग नहीं करना है। स्लीवलेस होता है तो यह पार्ट बहुत छोटा हो जाता है फिर। तो स्लीवलेस में आगे पीछे दोनों साइड सेम ही राउंड रखना है तो ही अच्छा दिखेगा, नहीं तो फिर थोड़ा अच्छा नहीं दिखेगा। तो ये दोनों पार्ट कटिंग हो गए। अब इसके ऊपर हमें रख के नेट कटिंग करनी है, और इसमें डिज़ाइन भी कटिंग करनी है। तो डिज़ाइन कटिंग करने के बाद वापस से एक ऐसा अस्तर में कटिंग कर लेंगे। तो पहले हम इसकी नेट कटिंग कर लेते हैं। नेट कटिंग करने से पहले पीछे का ये हम राउंड भी इसमें पहले कटिंग कर लेते हैं। तो ये पीछे जो राउंड कटिंग करना है वो यहाँ से हम 1.25 इंच रख देंगे ये कपड़ा, या फिर 1.5 इंच रख देते हैं। चलिए, तो 1.5 इंच रखेंगे तो 1 इंच जितना ये बचेगा बाकी सिलाई में चला जाएगा। तो ये 1.5 इंच रख के एक मार्किंग कर लेना है। और नीचे से हमको कितना रखना है, 2 इंच का ये पट्टा रखना है। तो ये देखिए यहाँ पे 1/2 इंच स्टिचिंग में चला जाएगा, और ये 2 इंच रख के यहाँ पे एक मार्किंग कर लेना है। और यहाँ पर भी 1/2 इंच स्टिचिंग में जाएगा तो यहाँ पे एक मार्किंग कर लेना है। तो अब ये और ये दोनों मार्किंग को वैसे तो मिला देना है, या आप इस तरफ से भी मिला सकते हैं तो हमें मार्किंग दिखेंगे। देखिए ये दोनों मार्किंग यहाँ आमने सामने आ गए, ये और ये वाला। तो दोनों आमने सामने आ जाने के बाद ये कितनी इंच की दूरी पे है वो देखना है हमें। देखिए ये 3.25 पे है तो ये यहाँ पर भी 3.25 इंच हमको रखना पड़ेगा, क्योंकि पूरा राउंड एक जितना ही बड़ा दिखना चाहिए। और फिर ये पूरे राउंड में यहाँ से ये 3.25 रख के मार्किंग कर लेना है। तो ये पूरा राउंड एग्जैक्ट एक ही नाप का बनेगा, देखिए। और फिर इसको कटिंग कर देना है, और फिर इसको खोल के थोड़ा ओपन करके देख भी लेना है कि ठीक कटिंग हुआ है या नहीं। अगर बराबर नहीं हुआ हो तो इसमें कुछ कटिंग करके चेंज कर सकते हैं। और ये इतना बड़ा हुआ है और अब हम इसको स्टिच करेंगे तो थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा। और इसको फिर अब हमें नेट कटिंग कर लेनी है। देखिए तो ये बैक साइड को तो ऊपर रख के बड़ा बड़ा कटिंग कर देंगे तो चलेगा, देखिए ऐसे। और ये फ्रंट पार्ट को जैसे हमने अस्तर कटिंग किया है उसी मेजरमेंट का एक सेट कटिंग करना है, छोटा बड़ा नहीं करना है। या फिर आप चाहें तो कोई एक ड्राफ्टिंग कटिंग करके अलग से रख सकते हैं, और बाद में जब पैटर्न बन जाए उसके बाद आप उसके मेजरमेंट से कटिंग कर सकते हैं। तो हम डायरेक्ट नेट को ही इसके मेजरमेंट की कटिंग कर रहे हैं अभी अस्तर के मेजरमेंट से। तो एग्जैक्ट वही नाप की कटिंग कर लेनी है। देखिए तो ये पूरा फ्रंट कटिंग हो गया है। अब हमें इसमें पैटर्न कटिंग करनी है। तो पैटर्न के लिए हमें फ्रंट का नेक चाहिए, तो इसका फ्रंट का नेक हमें 6 से 6.5 इंच तक का रखना है। तो यहाँ पे 6 इंच रख के हम कटिंग करेंगे तो ये मेरे हिसाब से ठीक हो जाएगा। क्योंकि कस्टमर ने जो मेजरमेंट दिया है एग्जैक्ट वही मेजरमेंट से नहीं कटिंग करेंगे, और आपको लगे कि ये इतना ठीक रहेगा तो उतना भी कटिंग कर सकते हैं। या फिर यहाँ पे थोड़ा नीचा ले लेते हैं तो ये 6.5 इंच पे आ जाएगा। चलिए,
और यहाँ से वी का शेप दे दिया हमने, देखिए। तो ये अंदर की पैटर्न कटिंग हो गई। अब इसी के मेजरमेंट से पेड़ डालने के लिए हमें एक और अस्तर कटिंग कर लेना है। देखिए दूसरा पार्ट हम यहाँ से निकालेंगे इसमें, तो यहाँ पे थोड़ा सा किनारी वाला है, तो अब इसमें एक यहाँ पे जॉइंट आ जाएगा और वो अंदर चला जाएगा अंदर के कपड़े में, और इसी के मेजरमेंट से दूसरा पार्ट सेम कटिंग कर लेना है। तो ये कटिंग का काम हमारा खत्म हो गया है। अब हम ये ब्लाउज की स्टिचिंग देखेंगे। तो देखिए ये आगे का पार्ट है ब्लाउज का, अभी हम इसको साइड में रख देते हैं। और ये पीछे का पार्ट है जो अस्तर के साथ मैंने नेट अटैच कर ली है, और इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसको भी कटिंग कर लिया है। तो अब सबसे पहले ये जो राउंड है उसको हम बना लेते हैं। राउंड बनाने के लिए यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है बचा हुआ, उसमें से उरे पट्टी मतलब क्रॉस पट्टी हम निकाल लेंगे 1.25 इंच की, और उधर लगा लेंगे। जैसे हम नॉर्मल गले में बनाते हैं वैसे ही बनाना है इसमें। देखिए क्रॉस पट्टी जॉइंट करके हमने इसमें जॉइंट लगा लिया है पूरा। तो आप कहीं से भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं, और थोड़ा सा जॉइंट लगाने के लिए कपड़ा बाहर रखें, और बाकी इसको जैसे गले में लगाते हैं नॉर्मल वैसे ही लगा देना है। देखिए ये तो पूरी लग गई है। अब यहाँ जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ तक इसको पहले पट्टी को ले जाना है, और फिर यहाँ पे हमें जॉइंट लगा देना है दोनों का। देखिए ये हमने जहाँ तक लगाई थी वहाँ तक ख़त्म भी वहाँ पर ही की है, और इसको जॉइंट आप जैसे भी चाहे वैसे लगा सकते हैं। देखिए हम इसको ऐसे रख के जॉइंट लगा देंगे क्रॉस में। और ये जॉइंट लग जाने के बाद जैसे हम नॉर्मल गले में राउंड में कट लगाते हैं, वैसे पूरे ही राउंड में सब जगह पे राउंड ही है, तो पूरा कट लगा देना है और बाद में इसको मोड़ देना है। तो देखिए सब जगह पे कट लग जाने के बाद ये नॉर्मल गला हम जैसे बनाते हैं राउंड नेक, वैसे ही इसको बना देना है। और ये नेक में भी और आर्मोल में भी ऐसे ही सेम ये पट्टी लगा के बनाना होता है, और जब हम पहुंचेंगे उधर तब बताएंगे। देखिए ये पूरा मुड़ जाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है पीछे से, वो पूरा कटिंग कर देना है। और ये पूरा कपड़ा कटिंग हो जाने के बाद इसको एक आप तुरपाई करना चाहे यहाँ तो तुरपाई भी कर सकते हैं, और पक्का करना चाहे तो पक्का मशीन लगा देना है। तो हम यहाँ पे अभी पक्का मशीन ही लगा देंगे। तो ये परमानेंट फिक्स हो जाएगा। तो देखिए पीछे की साइड का राउंड कंप्लीट हो गया है। अब ये पीछे की साइड को अभी साइड में रख देते हैं हम। अब हमें आगे का पार्ट बनाना है। तो जैसे कि मैंने कटिंग में बताया था वैसे यहाँ पे एक जॉइंट आने वाला है, तो पहले हम ये जॉइंट लगा लेते हैं। ये सिर्फ नाप के लिए रखा है कि कितना कपड़े में सिलाई लेनी है, आप चाहे तो इससे हटा भी सकते हैं। ये जॉइंट लग जाने के बाद अब सबसे पहले ये दो टक्स हमको जो दोनों एक एक साइड लेने हैं उसको टक्स लगा लेना है, और ये अस्तर में भी एक एक टक्स लगा लेना है। अस्तर में नहीं, इसमें नहीं लगाना है, सिर्फ इसमें ही पहले लगा लेना है। ये टक्स लग जाने के बाद अब हमें इसमें ये कप्स डालने हैं पैड। तो ये 4 टक्स ब्लाउज में पैड कैसे डालते हैं उसका वीडियो ऑलरेडी मेरा बनाया हुआ ही है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो उसी हिसाब से ये सिंगल टक्स में भी पैड डालने होते हैं, 4 टक्स में जैसे डालते हैं वैसे ही, तो वो आप उसमें देख सकते हैं। तो अभी हम डायरेक्ट इसमें मैं कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं दे रहा हूँ, डाल देते हैं टक्स। तो एक साइड का हो गया और दूसरी साइड भी ऐसे ही पैड डाल देने हैं। देखिए ये वाले पार्ट में पैड लग जाने के बाद अब हमें इसको नेट के साथ अटैच कर लेना है, लेकिन पूरा नहीं करना है, सिर्फ यहाँ वाला साइड वाला पार्ट ही करना है।
तो उल्टा सीधा भी देख लेना है इसमें। और यहाँ से देखिए, ये यहाँ से लेके वापस यहाँ तक इतने में अटैच कर लेना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। देखिए तो ये अटैच हो गया है। और ये देखिए हमने फिक्स कटिंग किया था तो भी ये थोड़ी थोड़ी नेट ज़्यादा बड़ी हुई है। तो आप चाहे तो पहले एक कोई ड्राफ्टिंग में ही कटिंग कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बाद में क्या नेट लंबी हो जाती है तो नाप चेंज ना हो जाए। तो ये नेट लंबी हो गई है, उसको हम कटिंग कर देते हैं इसके नाप से पहले। और बाद में यहाँ पे एक सिंगल टक्स लगा देंगे। देखिए ये कटिंग हो जाने के बाद अगर आपको टक्स लगाने में प्रॉब्लम आती हो तो यहाँ पे देखिए एक पहले सिलाई लगा लेनी है बीच में से, जहाँ तक टक्स लंबा हमको लेना है वहाँ तक। तो ये दोनों कपड़े एक साथ में आ जाएंगे। नहीं तो कभी क्या होता है नेट में कोई कोई लोगों का कपड़ा छूट जाता है, एक जैसा होता नहीं है। तो ये यहाँ पे आप लगा लेंगे, एक स्टिचिंग लगा लेंगे तो वो अंदर भी चली जाएगी स्टिचिंग, और आपको टक्स लगाने में बहुत आसानी रहेगी। और इसके बाद यहाँ पे एक एक दोनों साइड टक्स ले लेने हैं। देखिए अब इसमें भी टक्स लग जाने के बाद अब ये जो पेड वाला पार्ट है उसको हमें यहाँ नीचे अटैच कर देना है। और देखिए अब यहाँ पे हमको बनाना है। अगर आपको कैनवास डालना है तो आप डायरेक्ट ऐसे डाल के इसको अटैच कर सकते हैं, और यहाँ पे कैनवास से फिर अटैच हो जाने के बाद बना सकते हैं ये गला। लेकिन हमें इसमें कैनवास नहीं डालना है तो हम क्या करेंगे कि इसको यहाँ पे रख के ऐसे पलटी कर देंगे। तो ये यहाँ पे देखिए ये सीधा ही है और ये नेट है ऊपर, तो नेट को थोड़ा सा ऊपर करके और पैड हमारी साइड आए वैसे रखना है इसको। और यहाँ से पॉइंट मिला लेना है, और पॉइंट मिला के हाफ इंच जितनी हमने सिलाई का एक्स्ट्रा छोड़ा होता है उतना सिलाई ले लेते हैं, हाफ इंच। लेकिन एक ही शेप में सिलाई आनी चाहिए, वो ध्यान रखना है। और देखिए ये पॉइंट है जो वहाँ पे कट लगा देना है, और फिर यहाँ से एक किनारे की सिलाई लगा देनी है। ये किनारे की सिलाई लग जाने के बाद एक और यहाँ पे हाफ इंच दूरी पे सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लग जाने के बाद अब हमें ये वाला पार्ट है पूरा, वो यहाँ से लेके लास्ट तक इसके साथ अटैच कर देना है। देखिए ये पूरा अटैच हो जाने के बाद अब जो हम पैड में यहाँ पे सिलाई लगाते हैं स्टिचिंग, वो लगा देनी है। देखिए तो ये आगे का पार्ट भी तैयार हो गया है। अब यहाँ पे जो ओपन है उसको यहाँ से हमें ब्लाउज बन जाने के बाद या अभी भी आप यहाँ पे तुरपाई करके इसके साथ अटैच कर सकते हैं। हाथ से करना है, स्टिचिंग मशीन नहीं लगाना है, नहीं तो वो अच्छा नहीं दिखेगा। ये हो जाने के बाद अब हमें इसको पीछे के पार्ट के साथ शोल्डर से जॉइंट कर देना है। शोल्डर को कवर करने के लिए हमने पहले इसको उल्टा रखा है, और उल्टे के ऊपर हम सीधा इसको रख देते हैं। और उसके बाद जो नॉर्मल हम शोल्डर जॉइंट करते हैं वैसे सिलाई लगा देंगे। अब देखिए ये शोल्डर जॉइंट हो जाने के बाद इसको गला देख लेना है हमें एक बार, कि गला हमारे बॉडी में आ जाता है कि नहीं। अगर नहीं आता हो तो आप थोड़ा सा यहाँ से आधा इंच या एक इंच दोनों साइड से कटिंग करके इसको ब्रॉड कर सकते हैं। वो बन जाने के बाद वापस से खोलना पड़ेगा, उससे अच्छा है कि पहले ही आप देख लें। तो इसमें गला थोड़ा सा छोटा लग रहा है हमें, मैंने देख लिया है। तो इसको थोड़ा सा हम दोनों साइड से आधा आधा इंच पहले कटिंग करके वापस एक बार देख लेंगे कि ये बराबर आ रहा है कि नहीं। जब तक गले में नहीं आएगा तो कुछ काम का नहीं है, क्योंकि इसमें साइड में जिप है इसके लिए।
देखिए, तो ये गला आप कटिंग करके मैंने थोड़ा सा नीचा भी उतारा है और ब्रॉड भी कर दिया है, तो ये गले में आ जाएगा। अब हमें जो नेट साइड है उस साइड से गला नहीं बनाना है, तो ये उरे पट्टी हमने जो कटिंग की थी वही इसमें भी लगानी है। तो यहाँ बैक साइड से ही स्टार्ट करेंगे और ये शोल्डर का जो जॉइंट है वो भी बैक साइड पे ही आएगा, क्योंकि ये नेट है तो ये बाहर दिखेगा उस साइड, इसके लिए हमें नेट साइड नहीं रखना है वो जॉइंट। और जो हमने यहाँ पे ये राउंड बनाया है वैसे ही इसे भी बना लेना है। और एक और दूसरी बात रखनी है ध्यान, कि यहाँ पे नेट है तो वहाँ एक जितनी ही चौड़ी ये पट्टी बननी चाहिए, कम ज़्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए, इसका गला भी बन गया है, वैसे तो एक बोट नेक ही बन गया है। तो ये गला बन जाने के बाद यहाँ आर्म होल पर भी जो हमने गले पर लगाई है वैसे ही क्रॉस पट्टी लगा के ये आर्म होल को भी वैसे सेम ही बना लेना है। तो आप देख सकते हैं इसमें इसका आर्म होल भी रेडी हो गया है। अब क्या करना है कि ये जो हमने गले की पट्टी बनाई है और यहाँ पे, तो ये थोड़ा नेट है तो बाहर अच्छा नहीं दिख रहा है, और ये पूरा ब्लाउज थोड़ा सा प्लेन प्लेन दिख रहा है। तो इसको अच्छा लुक देने के लिए ये जो मार्केट में डायमंड की लेस मिलती है रेडीमेड, वो हमें लगानी है पूरे ब्लाउज में, यहाँ पे और ये गले पे और आर्म होल पे। तो इससे इसका एकदम लुक अच्छा आ जाएगा। और ये मशीन से हम कैसे लगा सकते हैं एकदम आसान से, उसका वीडियो मेरा बना हुआ है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये पूरा लेस लगा लेने के बाद हमें नीचे की पट्टी लगा के नीचे भी अगर लेस लगानी है तो लेस लगा सकते हैं, और सिर्फ बाद में साइड फिटिंग कर देना है बस। तो इसमें जिप है साइड में, तो साइड ब्लाउज में साइड में जिप कैसे डालते हैं उसका भी वीडियो ऑलरेडी मेरा बना हुआ है, तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जैसे आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा ब्लाउज बन के रेडी हो गया है। तो इस ब्लाउज से रिलेटेड या कोई भी और कपड़े से रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।